Greetings everyone, welcome to Randeep classes. Today we will read poem The Echoing Green. Echoing का मीन्स होता है गूंज और green का मीन्स होता है an open green space or playground in the village which is full of cheerful children and the songs of birds. यानी कि एक खुला हरा भरा स्थान जो कि बच्चों से भरा हुआ है और वहाँ पर पक्षी चहचहा रहे हैं. This poem is written by William Blake. These lines of the poem have been taken from Blake's collection Songs of Innocence. This poem was written in 1789. In this poem, English poet William Blake talks about the joys of childhood, especially in the company of nature. He captures sounds and images of spring season. अब चलिए पोएम को लाइन टू लाइन पढ़ लेते हैं. The sun does arise and make happy the skies. यानी कि सूर्य उगता है और सूर्य उगने पर आसमान जो है खुश हो जाता है. द मैरी बेल्स रिंग्स टू वेलकम द स्प्रिंग. और स्प्रिंग का वेलकम करने के लिए मैरी बेल्स यानी कि चर्च की घंटियाँ बजना शुरू हो जाती हैं. द स्काई लार्क एंड द थर्श द बर्ड्स ऑफ द बुश सिंग लाउडर अराउंड टू द बेल्स चीयरफुल साउंड. स्काई लार्क और थ्रश यहाँ पर एक पक्षी का नाम है जो कि झाड़ियों में रहते हैं और जैसे ही चर्च की घंटियाँ बजनी शुरू हो जाती है वो भी उन घंटियों के साथ साथ ऊंची आवाज़ में गाना शुरू कर देते हैं. वाइल अवर स्पोर्ट्स शैल बी सीन ऑन द इकोइंग ग्रीन. और इकोइंग ग्रीन पर यानी कि इस खुले हरे भरे मैदान पर स्पोर्ट्स को देखा जा सकता है. यानी कि जो स्पोर्ट्स वहाँ पर बच्चे खेल रहे होते हैं उनको देखा जा सकता है. ओल्ड जॉन विद वाइट एयर डज लाफ अवे केयर. वहाँ पर एक ओल्ड जॉन नाम का बूढ़ा व्यक्ति बैठा है जिसके सफ़ेद बाल हैं और वो अपनी सारी चिंताएं भुलाकर हंस रहा है. सिटिंग अंडर द ओक अमंग द ओल्ड फॉक. वह एक ओक के पेड़ के नीचे बैठा है और उसके आसपास क्या है, बहुत सारे लोग भी बैठे हैं. और फॉक का मीन्स यहाँ पर पीपल से है. दे लाफ एट अवर प्ले एंड सून दे ऑल सेम. वे लोग हमारे गेम को देखकर हंस रहे हैं और वो जल्द ही कहते हैं कि सच वर द जॉयज व्हेन वी ऑल गर्ल्स एंड बॉयज़ इन अवर यूथ टाइम वर सीन ऑन द इकोइंग ग्रीन. तो वो अपने यूथ टाइम को याद करके कहते हैं कि जब हम गर्ल्स और बॉयज़ हुआ करते थे तो हम भी इस इकोइंग ग्रीन पर यानी कि इस हरे भरे मैदान पर खेला करते थे. Till the little ones weary no more can be merry. अब छोटे बच्चे तब तक खेलना बंद नहीं करते हैं जब तक वो थक ना जाए. वेरी का मीन्स होता है टायर्ड. और जब वो खेलना बंद कर देते हैं नो मोर कैन बी मैरी, तब वहाँ पर क्या है, कोई भी खुश नज़र नहीं आता है. डिजेंट द सन डज डिसेंड एंड आवर स्पोर्ट्स हैव एन एंड. और सूर्य छिप जाता है और उसके साथ साथ बच्चे जो उस इकोइंग ग्रीन पर खेल रहे होते हैं उनका गेम भी ओवर हो जाता है. वे भी खेलना बंद कर देते हैं. राउंड द लैप्स ऑफ देयर मदर्स मैनी सिस्टर्स एंड ब्रदर्स लाइक बर्ड्स इन द नेस्ट आर रेडी फॉर द रेस्ट एंड द स्पोर्ट्स नो मोर सीन ऑन द डार्कनिंग ग्रीन. यानी कि जैसे दिन छिपने पर जो छोटे छोटे पक्षी होते हैं वापस अपने नेस्ट में चले जाते हैं रेस्ट करने के लिए भी, उसी तरह से ये छोटे छोटे बच्चे गेम खेलकर थक कर अपनी मदर की लैप में जाकर सो जाते हैं. वहाँ पर जाकर वो रेस्ट करते हैं. और जैसे जैसे डार्कनिंग यानी कि अंधेरा होता जाता है और जैसे जैसे दिन छिपता जाता है, जैसे जैसे अंधेरा होता जाता है वहाँ पर कोई भी गेम खेलता हुआ नज़र नहीं आता है. यानी कि वो सब थक हार कर वापस अपने घर की ओर चले जाते हैं. सो दिस वॉज योर लिटिल पोएम. थैंक यू.